हर किसी को ग्लास स्किन चाहिए हर किसी को फ्रेश प्लाम हेल्दी लुकिंग स्किन चाहिए लेकिन ये कैसे अचीव की जा सकती है ये इतना आसान नहीं है जितना कहना आसान है ये मुश्किल इसलिए है क्योंकि हर किसी की स्किन टाइप डिफरेंट है किसी एक सेट पैटर्न को फॉलो करते हुए सिमिलर रिजल्ट नहीं अचीव कर सकते हर स्किन टाइप की डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स होती हैं मैं इस सारे प्रोसेस को आपके लिए सिंपलीफाई कर देता हूं ताकि आप लोगों के लिए ये आसान रहे आपको फाइव ऐसे सिंपल स्टेप्स बताऊंगा जिनमें आप सिर्फ 30 डेज के अंदर बेटर स्किन अचीव कर सकते हैं लेकिन इन फाइव स्टेप्स से पहले आपको अपनी स्किन टाइप मालूम होनी चाहिए और राइट प्रोडक्ट्स फॉर योर स्किन टाइप मालूम होनी चाहिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर वन स्टार्ट योर डे विद अ फेस वॉश अपना फेस वॉश करें एटलीस्ट ट्वाइस डेली ऐसे फेस वॉश से जो आपकी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग हो अगर आपकी स्किन ड्राई है तो मॉइस्चराइजिंग फेस वॉश होना चाहिए अगर आपकी एक्नीप्रॉन स्किन है ऑयली स्किन है तो फिर सिलिसिलिक एसिड कंटेनिंग फेस वॉश यूज़ करें नंबर टू सन ब्लॉक यूज करें चेहरे पे दो दफा एटलीस्ट लगाए दिन में एस पी एफ फिफ्टी एंड अब और ब्रॉड स्पेक्ट्रम होना चाहिए जिसके अंदर यू वी ए ब्लॉक करने की कैपेबिलिटीज हो नंबर थ्री एक मॉइस्चराइजर अपनी डेली स्किन रूटीन का हिस्सा बनाएं स्पेशली शावर लेने के बाद चेहरे पे लगाएं और सोने से पहले नंबर फोर अपने फेस को एटलीस्ट वंस डेली क्लेंज करें एक क्लेंजर से और आपको ये क्लेंजर रात के टाइम यूज करना चाहिए सोने से पहले नंबर फाइव अपनी स्किन के रूटीन के अंदर एक सीरम भी ऐड करें ऐसा सीरम जो आपकी स्किन रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग हो जैसे कि अगर आप हाइपर पिगमेंटेशन की वजह से परेशान है या एजिंग इफेक्ट्स आ रहे हैं आपके चेहरे पे तो ऐसा सीरम यूज करें जिसके अंदर विटामिन सी होलोरॉनिक एसिड हो और रेटिनॉल हो अगर आपकी प्रोन स्किन है या ऑयली स्किन है तो फिर आपको ऐसा सीरम यूज़ करना चाहिए जिसके अंदर सिलेसिले एसिड हो या बेंजोइल पर ऑक्साइड हो लेकिन ये थे फाइव स्टेप्स सिर्फ प्रोडक्ट्स के बारे में अब आते हैं हम असली फाइव स्टेप्स की जाने जो कि आपके लाइफ स्टाइल से रिलेटेड है और ये उन प्रोडक्ट से कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नंबर वन डेली एक्सरसाइज दिन में एटलीस्ट हाफ एन आवर या फोर्टी फाइव मिनट्स एक्सरसाइज करें एक्सरसाइज का मतलब ये नहीं है कि आपने लास्ट जिम जाना है वॉक करें ब्रिस्क वॉक करें जॉगिंग करें ऐसी एक्सरसाइज करें जिससे आपको कुछ ना कुछ पसीना आए और आपकी स्किन फ्रेश रहे नंबर टू हेल्दी और बैलेंस डाइट खाएं इसके अंदर सारे न्यूट्रिएंट्स हो प्रटीन्स भी हों काब्स भी हों वटमिन भी हों कलर्ड फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को अपनी डाइट का हिस्सा बनाएं सैलड डेली खाएँ कम मिर्च मसाले और कम ऑयली चीज़ें खाएँ बेकरी प्रोडक्ट्स कम यूज़ करें नंबर थ्री काफ़ी सारा पानी पिए आपको जब प्यास लगे तो पानी पिए अपनी बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स और पानी की कमी ना होने दें नंबर फोर एटलीस्ट एट आवर्स अपनी नींद पूरी करें और ये नींद रात के एट आवर्स होनी चाहिए मुझे बहुत सारे मेरे पेशेंट्स पूछते हैं कि हम दिन में दस दस घंटे सो रहे हैं लेकिन फिर भी स्किन डल है डार्क सर्कल्स हैं सनकन आइज़ हैं लेकिन वो ये बात नहीं समझते कि ये एट आवर्स रात के होने चाहिए दिन को किसी भी टाइम सो जाना उस एट आवर्स में काउंट नहीं होता एंड फिफ्थ एंड फाइनल लाइफ को ईजी बनाएँ खुश रहें स्ट्रेस ज़्यादा ना लें हर बात का ईजी लें चीज़ों को तो आपकी स्किन भी अच्छी रहेगी आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी अपने कॉमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा और मैं आपको और किस चीज़ के बारे में गाइड कर सकता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा थैंक यू टेक केयर